गुड मॉर्निंग टू ऑल। सुंदरता दिवस की आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। सुबह सुबह हम खेतों में के बीचों में देखते हुए लोग अपना काम कर रहे हैं। खेतों के बीच में खड़े हुए कितना ही अच्छा मनमोहक लगता है, क्योंकि चारों तरफ ही हरियाली हरियाली। ये देखिए, चारों